ऑन 11th ऑफ नवंबर 2024 मेरे फ़ोन में मेरी माँ का एक मैसेज आता है एंड एज सून एज आई सॉ द मैसेज आई न्यू यार कुछ तो क्रेजी होने वाला है। फिर क्या था, टिकट कराया, बैग पैक किए और निकल गए हम हमारे दोस्तों के साथ कोटा के लिए। अब वही पटना टू कोटा की 30 घंटे की लंबी बोरिंग जर्नी पता नहीं क्यों यार इस बार बहुत मज़ेदार लग रही थी। 30 घंटे 3 घंटे की तरह बीत गए और पहली बार हमें इंडियन ट्रेन के लेट होने का बुरा नहीं लग रहा था। कामरान भाई बताओ कैसे लग रहा है कोटा जाने के लिए? बहुत अच्छा लग रहा है। सो फाइनली 1:30 बजे रात में हम पहुंचते कोटा जंक्शन और रात में कोटा कैसा लग रहा था ये तुम खुद ही देख लो। कामरान, हाँ आर यू हैप्पी विद दिस रूम? बहुत हैप्पी भाई। हमको एक्सपेक्ट नहीं किया इतना अच्छा लगा। सो गाइज इट्स मी लक्ष्य। कोटा में हम लोग आ गए हैं और सुबह के ऑलमोस्ट 11:30-12 बजने वाले हैं और अब हम लोग निकलेंगे सुपथ बिल्डिंग के लिए, क्योंकि वहीं मैं रहता था, मतलब 1 साल मैं वहीं रहा हूँ। तो वहाँ जाएंगे, फिर देखेंगे जहाँ पे मैं हर दिन सामान खरीदने जाता था, जहाँ पे मैं बाल कटाने जाता था, और सबसे स्पेशली मेरा जो रूम था वहाँ जाएंगे, देखेंगे अगर जो उस रूम में कोई स्टे कर रहा है और वो परमिशन दे मेरे को रूम रिकॉर्ड करने का या देखने का, तो दिखाया जाएगा। एंड दिस इज़ माई प्लान ऑफ नाउ। आई एम वेरी वेरी एक्साइटेड, वेरी वेरी एक्साइटेड टू बी ऑनेस्ट। बहुत मज़ा आ रहा है। पहले सुपथ का व्यू दिखा है, पहला व्यू कोटा में आने के बाद, और कामरान बताएगा कैसा लग रहा है। भाई बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है कि हम 2022 हमको याद आ गया, 2022 वाले साल में हम रहे थे यहाँ पे 1 साल। बहुत और ये मज़ा आ बोल रहे गया। हैं भाई इसी रोड और पे अब पैदल दिखाते चल हैं के हम लोग जाते को थे क्या भाई। दिख रहा है। हमारा तो जन्नत ही है भाई। ये रखे हुए थे, सारा दिन याद आएगा। यहाँ बाल आज कटाते कटवा थे देना भाई। सेजी में, ठीक है। और ये है ऐसे स्मार्ट। यहाँ हम कितना समय स्पेंड किए भाई। ये मेरा बिल्डिंग है भाई, ये वाला सामने जो दिख रहा है ये मेरा। रुको रुको रुको, ये लॉक है, क्यों लॉक है? ये खुला। हम लोग आए थे अपने रूम पे, बट ये हॉस्टल ही बंद हो रखा हेलो है, प्रणाम। इसमें ताला लग रखा है। और ये वाला मेरा रूम है यार, एग्जैक्टली ये वाला। तो हम बात किए ओनर से, बट ही वॉज लाइक कि कैसे देगा कोई अपने बिल्डिंग का चाबी। बट ये हॉस्टल में हम 1 साल रहे और मेरा कार्निवल से ज़्यादा मन था कि मैं हॉस्टल में एक बार आए देखे इस रूम को, बट हो नहीं पाया यार, ये रूम बंद है। इनफैक्ट पूरा बिल्डिंग ही बंद है। वेरी डिसअपॉइंटिंग यार, बट क्या कर सकते हैं। तो ये है मेरा रूम, और ये फर्स्ट फ्लोर का 101 नंबर रूम था, और ये है कोरल पार्क। बट दिस इज़ इट यार, यहीं से लौटना पड़ेगा। पर लौटेंगे नहीं, अभी हम लोग जाएंगे सुपथ बिल्डिंग और उसके बाद देखा जाता है क्या होता है। पहले तो बाल कटवाते हैं, बाल मेरा बहुत अजीब सा हो रखा है। चलो बाय बाय। कामरान इतना खुश क्यों है बताओ? भाई एजी सर से मिल लिया। एजी सर से मिली एजी है। सर आशीष गोयल सर इनऑर्गेनिक वाले। और कोई इनवाइट भी किया है खाने पे? हाँ डीसी बाबा हैं, ऑर्गेनिक के बहुत बहुत शानदार फैकल्टी हैं, वो हमको खाने के लिए इनवाइट कर रहे हैं अपने घर पे। अरे वाह, चश्मा भी लगाया हुआ एकदम कामरान। इवनिंग में वी वेंट टू रिवर फ्रंट एंड यहाँ पे मैं एक छोटा सा ग्लिम्स दिखा दूँ कि कितना सुंदर लग रहा था ये। ये हम पहन के जा रहे हैं ऑल ब्लैक। ये कामरान है भाई, ठीक है, और ये सोहेब भाई है।
जो कि झारखंड से चल के आए हैं हाँ और हम लोग एनएमसी से चल के आए हैं। हाँ, और चल बहुत के नहीं बहुत आए, बहुत ट्रेन में मज़ा आ रहा है, अभी बहुत जाएंगे मजा आ रहा है, ट्रेन में बहुत आए। ज़्यादा मजा। चलिए दोस्तों, अब निकला जाए। और ये रहा मेरा आउटफिट चलो भाई, ये लो, लॉक करो। आउटफिट तो तुम्हारा दिखाई दिए, रुको रुको। नीचे से दिखाओ ऊपर। हाँ एकदम बढ़िया लग रहा है भाई। हो गया, यहाँ पे कुछ छूटा नहीं। नहीं कुछ नहीं। लेट्स गो। हम लोग फाइनली कैब में आ गए हैं। सोए भाई आगे बैठे हैं, हम पीछे बैठे हैं। एलन विक्ट्री कार्निवल। कामरान ज़्यादा ही एक्साइटेड है। अच्छा, कामरान ने गाना भी सीखा। कामरान बता दो कौन सा गाना है। यीशु का जन्म हुआ फागा वाली रात। हम लोग का फुल प्लान है, फुल डांसिंग वांसिंग हमारा प्लान है। यीशु का जन्म हुआ फागा वाली रात से यही गाना गाना है। प्रियांशु का ही लेकिन एक चीज़ है यार, बहुत बहुत बढ़िया अरेंजमेंट है। हाँ। हम लोग को क्लू मिल पाया है। हाँ। बहुत ज़्यादा गुप्त सूत्रों से जो फोटो सब आ रहा है, नाश्ता वास्ता का। नीट तो इसी के लिए क्रैक कर लेंगे भाई। करियर और तो क्या? फिर और भी चीज़ से बन सकता है कि हाँ। नहीं भाई। चलो। कैसा लग रहा है कामरान, बताओ। बहुत बढ़िया भाई, बहुत बढ़िया। बहुत मस्त लग रहा है। कैसा लग रहा है उसी? बहुत अच्छा लग रहा है। बहुत अच्छा लग रहा है। आपको कैसा लग रहा है सोएब भाई? बहुत अमेजिंग एक्सपीरियंस। एक्सपेक्टेशंस मैच हो रही है? मोर देन एक्सपेक्टेशंस। ये बात तो है भाई। शशांक राज, दिनेश राजपुरोहित, दिव्यांगा भूषण, गुरौहर, उज्ज्वल गुप्ता, किशन रानी। हेलो। बोलो ऐसे। उमंग, उमंग हाय बोल। अनिल भाई हाय बोलो, हाय। ये ये अबे ज्यादा ऊपर क्यों चला गया सडनली? शिट। उमंग वीडियो के लिए कंटेंट दो। It's time to flag off for this grand carnival parade. आप सभी की तालियों की आवाज होनी चाहिए। Everybody, raise your hands together. 3, 2, 1, make some noise. Presenting Ellen Victory Carnival Parade now. Thank you so much to all the loving leaders for this flag off. से हाय। तुम्हारे ही लिए थे बैक कैमरा से। उमंग से हाय। हाय भाई। कोई डर नहीं लगा, मजा आ गया। लेकिन उमंग भाई, तुम मेरे बहुत सारे YouTube वीडियो का रेफरेंस है, पता है? पता है ब्रो। ऑल द बेस्ट टू एवरीवन T2025 के लिए। ये रिलैक्स रहो, रिलैक्स, कुछ नहीं होता भाई, लाइफ है, सब होगा। कौन बोल रहा है रिलैक्स करने? बातों से क्या घबराना, क्या है कल क्या हो किसने जाना। मयंक वर्मा, आकृति जायसवाल, अखिल बिश्नोई, श्रेष्ठा, लक्ष्य अम्बास्ता। त्योहारों जैसे झंडा भी दीवाना है तेरा, चलती है तुझसे सारी चकोरियां, काजल की सिहाई से लिखी।
पोस्ट करूँगा न्यू ईयर के दिन, तो न्यू ईयर को यूट्यूब पे आप देख सकते हैं अपने आप को। ये है योगेश, और इंटरेस्टिंग बात ये वाला जो बंदा है ये SRG में है ये। ऐसे ही भाई एक टिप दो ना यार नीट एस्पिरेंट्स के लिए, SRG में कैसे सेलेक्ट होते हैं नीट एस्पिरेंट्स के लिए, हाउ टू गेट इनटू SRG बैच। बताओ भाई, इससे बढ़िया है। बताओ। कोटा गलत जगह है। हरीश भाई हाय बोल दो यार एक बार। थैंक्स भाई, हाय बोल दो। राज भाई हाय बोल दो यार। नाम क्या है तुम्हारा? कुंदन भाई हाय बोल दो यार। हाय बोल दो। नलिन भाई नाम क्या है? अभिनव भाई हाय बोल दो। एक फ्रंट हाय बोल। हाय। धमकी देके मुझे आ रहा है। भाई देखो यूट्यूबर्स का क्या काम है, कंटेंट जाके डाल देगा भाई, पता भी नहीं चलेगा, देखना। भाई मेरे सामने मुंह पे बेइज्जती कर रहा है। बोल रहे यूट्यूबर का क्या टाइम पास करना। कंटेंट दो कामरान भाई। तो हमारा कोटा लगभग ख़त्म हो गया, 2 घंटे में ट्रेन पकड़ेंगे। तो बहुत मस्ती किया, बहुत ज़्यादा। तो बताओ अपना एक्सपीरियंस बताओ क्या हुआ। भाई बहुत बढ़िया मजा आया। सबसे जो फीलिंग आया ना भाई, टीचर्स लोग से मिल के सबसे बढ़िया फीलिंग। आज कामरान पूरा दिन टीचर से मिला है। एक्सट्रीमिस्ट हैप्पी भाई। सब सर लोग बोलते जाओ तुम नाश्ता करो सब सर से मिलना, लेकिन मेरे था कि जब तक सर लोग से मिल नहीं होता तो नाश्ता नहीं करेंगे। वाह। अभी हमारे पास शोएब भाई भी है। शोएब भाई आप लेट जुड़े, आप कोटा कम घूमे, इसका आपको अफसोस है कि नहीं है? अरे यार पता है बातें है ना, पहले मतलब जब हम कोटा में थे तो उस टाइम कोटा में पसंद नहीं था। कोटा नहीं पसंद था उस टाइम? नहीं, एकदम नहीं पसंद था। मैं कहता था भाग जाए। हाँ, जब भी छुट्टी हुई घर चल जाए। लेकिन जब से सिलेक्शन हुआ है दोबारा कोटा घूमने आए, जाने का मन नहीं कर रहा है। वो तो बस दोबारा को पता नहीं कैसे, बट कोटा सडनली खूबसूरत लग रहा है, बहुत खूबसूरत लग रहा है, सब चीज अच्छा लग रहा है। रोड प्यारा लगने लगा है, यहाँ हाँ, लोग प्यारा लगने लगा, लोग प्यारा लग ऑटो रहा वाला है। सब प्यारा लगने लगा है। ऑटो वाला, हाँ ऑटो वाला कितना बदमाश लगता था भाई। हाँ भाई, ऑटो वाला। भाई एक और इम्पोर्टेंट चीज भाई, हाँ एक और खाना बहुत प्यारा था। खाना बहुत प्यारा, बहुत हर आइटम था भाई, मतलब अपने पूरे देश के कोना में ना, मतलब खाना ही जहाँ खाया। वेजिटेरियन जो भी मिल रहा हो हर दिन कुछ भर तो खाया मतलब भाई। खाना नहीं खाया, मतलब फिर फास्ट फूड खाए, इतना खाया। दबा के खाए। दवा खाए। हम तो रसगुल्ला सब ले रहे थे भाई। अच्छा एक और चीज़ ये मैं भी बताना चाहूँगा कि हम और कामरान आए थे, कितने तारीख को कामरान आए थे हम हम लोग? लोग 23 को पहुंच गए थे। 23 को आए थे, मतलब रात में 23 को। तो हम लोग 24 रहे हैं, 25 रहे हैं, 24 रहे हैं, 25। 2 दिन, मतलब एक टाइम 6 टाइम खाना। अब पूछो हम लोग एक टाइम भी जो बैठ के हॉस्टल में खाए हो, हॉस्टल में बिल्कुल नहीं। और हम लोग एक सिंगल सेकंड भी जो वेस्ट की हो, एक सिंगल सेकंड नहीं। हम लोग सुबह सुबह उठते हैं, जल्दी जल्दी नहा धो के तैयार होते हैं, और फिर या तो कोटा घूम रहे हैं, या तो दोस्त से मिल रहे हैं, तो टीचर से मिल रहे हैं, तो हॉस्टल जा रहे हैं, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ, बट हाय जी। मज़ा कर रहे हैं। मतलब बात ये है ना मिला के कि कोटा बहुत अच्छा है, लेकिन उसके लिए किसका सिलेक्शन हो जाए। जिसका सिलेक्शन हो सही जाए। बात है भाई। चलो भाई कामरान एक बार बाय बाय बोल दो। बाय बाय टू कोटा। जा रहे हैं हम लोग ट्रेन पे, और ऑलमोस्ट अब ट्रेन का कुछ एक आध शॉट डालेंगे, वीडियो खत्म हो जाएगा।